अगर आप बिजली की बचत के साथ पावरफुल कूलिंग चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम उषा के एरो एज BLDC फैन का रिव्यू करेंगे। यह प्रीमियम फैन आधुनिक टेक्नोलॉजी और ऊर्जा बचत का एक बेजोड़ कॉम्बिनेशन है जो आपके घर के लिए एक बेस्ट गैजेट साबित हो सकता है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। एडवांस्ड BLDC टेक्नोलॉजी एंड मॉडर्न डिजाइन। इस सीलिंग फैन में आधुनिक माइक्रोचिप प्लस BLDC टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है। ये 100% कॉपर मोटर के साथ आता है जो लॉन्गर लाइफ और हाई एफिशिएंसी सुनिश्चित करता है। इसका एलिगेंट और मॉडर्न डिजाइन आपके बेडरूम या लिविंग रूम को एक प्रीमियम लुक देता है। केवल 35 W पावर कंजम्पशन के साथ ये 350 RPM की हाई स्पीड और 220 cmm की शानदार एयर डिलीवरी प्रदान करता है। साथ ही RF रिमोट की सुविधा से आप इसे कहीं से भी आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। प्रीमियम परफॉर्मेंस एंड सेफ्टी फीचर्स। ये फैन अपने विस्पर क्वाइट ऑपरेशन के लिए जाना जाता है जिससे आप बिना किसी शोर के शांतिपूर्ण नींद का आनंद ले सकते हैं। इसमें एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए एक सेफ्टी वायर भी दिया गया है जो इसकी ड्यूरेबिलिटी और सेफ्टी को बढ़ाता है। इसके एरोडायनामिक ब्लेड्स कमरे के हर कोने में समान एयर फ्लो पहुंचाते हैं। BE 5 स्टार रेटिंग के साथ यह हाई स्पीड परफॉर्मेंस देने के साथ साथ भारी बिजली बचत भी करता है जो इसे एक आइडियल इन्वेस्टमेंट बनाता है। रिलायबल सर्विस एंड कॉपर मोटर एफिशिएंसी। उषा की तरफ से इस प्रोडक्ट पर 2 इयर्स की वारंटी और फ्री होम सर्विस मिलती है जो इसे काफी रिलायबल बनाती है। 100% कॉपर मोटर विद हाई टॉर्क ये सुनिश्चित करता है कि लो वोल्टेज में भी फैन की परफॉर्मेंस बरकरार रहे। आइवरी कलर और मैट फिनिश के साथ ये सीलिंग फैन न केवल एफिशिएंट कूलिंग देता है बल्कि लंबे समय तक बिना किसी मेंटेनेंस के बेहतरीन एयर सर्कुलेशन भी प्रदान करता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।